बहुत परेशान करता है। और तेरे लिए दवाई लेके आता हूँ। रुको जरा। बताओ कैसे कैसे लोग हैं, अपने लड़के को ट्राला में बंद दिया। भारी मिस्टेक हो गया। अरे इसे क्यों खोल दिया? ये पूरे गांव में घूमता फिरेगा। कहाँ गया बे? अरे तू ईंटों पे क्या कर रहा है वहाँ? परेशान करके रख दिया। अब तू भाग, देखता हूँ कैसे भागेगा। मेरी माँ मेरा इंतजार कर रही है।